चलिए। नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं हिंदी न्यूज चैनल। मैं हूं चीफ एडिटर महेश कुमार पटवारी। हम खड़े हैं आज प्रयागराज महाकुंभ संगम। पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। इस समय उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार की वजह से प्रयागराज महाकुंभ जो है पूरे देश में चर्चित है। अच्छा, हिंदी न्यूज आज खड़ा है प्रयागराज महाकुंभ के संगम तट पर। हम आपको आज दिखाएंगे संगम तट की बारीकियां और संगम की खूबियां। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में 13 जनवरी से 26 फरवरी तक महाकुंभ की बयार चली। देश विदेश अचंभित हुआ। इस मौके पर हिंदी न्यूज़ को एक वीडियो हाथ लगा है, जिसमें 25 फरवरी की रात हवाई जहाज़ से प्रयागराज कुंभ नगरी का एक वीडियो बनाया गया, जो कि हिंदी न्यूज़ को मिला है। हिंदी न्यूज़ भी आपको भी दिखा रहा है 25 फरवरी की रात हवाई जहाज़ से लिया हुआ वीडियो। सभी यात्रियों से निवेदन है कि वो अपनी कुर्सी पर बैठे रहें और कुर्सी की पेटी बांधे रखें। Requesting all passengers to kindly remain seated with their seatbelt fastened. Thank you. Ladies and gentlemen, Sangam is right below us and we are taking a left orbit.